रॉयल अटलांटिस उधर है और अटलांटिस इधर है। 2025 आगाज़ हो गया जनाब। देखिए वेलकम 2025। और जनाब अभी हम हैं पाम जुमेरा में, ठीक है। आप देख पाम जुमेरा खड़े हैं और है फायर वर्क देखो। इसके लिए जनाब बहुत दूर दूर से बंदे आते हैं देखने के लिए। हारून संगे खैर, ये जनाब हारून है। आप आएगा वीडियो में अभी।
तकरीबन 5-6 मिनट का वीडियो हो गया है और जो फायर वर्क ख़त्म नहीं हो रहा है, वीडियो को करता हूँ एंड, क्योंकि उस बात काम ही करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके जनाब, करो ना। हैप्पी न्यू ईयर एडवांस एवरीवन। आगे तब आ गया।